Sahankul for the recitation of Holy Quran. Ladies and gentlemen, I warmly welcome you all to the media launch event of Vanadium Mineral Water. Today, the purpose of this event is to educate people and to create awareness among people about the natural benefits of vanadium. First of all, I would like to tell you what is vanadium. Vanadium is a trace metal named after Norse goddess of beauty, Vanadis, which basically means beautiful colors. Human body naturally contains trace metals like calcium, magnesium, sulfate, and vanadium is one of them. 20 to 25 milligrams of vanadium is essential for healthy human life. Vanadium is found in dill seeds, black pepper seeds, whole grains, and seafood. Mr. Kita, president of Vital Micro Amount Laboratory Japan, conducted a research on extraordinary healthy long life of the people living near Mount Fuji on Honshu Island. He concluded from his research that the reason for this healthy long life was the consumption of natural mineral water, which is rich in vanadium. According to advanced nutrition and human metabolism, vanadium is converted into vanadyl sulfate when it comes in contact with stomach acid. Vanadyl sulfate enhances the function and regulates the insulin sensitivity. Vanadyl sulfate mimics the insulin action in the body by stimulating cells to take in glucose faster. It acts like insulin for diabetic patients and shows significant results within 6 weeks of consumption. Some of the symptoms of vanadium deficiency are diabetes, cardiovascular diseases, high cholesterol, pancreatic dysfunction, osteoporosis, etc. Vanadium is widely used as a natural remedy and as an alternative medicine for treating these diseases. Now moving on towards the benefits of vanadium. Vanadium is very beneficial for health. Vanadium helps in regulating blood sugar levels. It burns fat. It reduces cholesterol. It controls obesity. It regulates your bowel movements. And it has many other benefits. It is an asset for those who have diabetes, polycystic ovaries, or metabolic syndrome. Vanadium water is obtained from 120 to 150 meters below the ground level of Mount Fuji. It is highly valued by the locals of that area, and it has been selected as one of the exquisite and as well as conserved water by the government of Japan. It is suitable for people of all ages, from senior citizens to kids to babies. Everyone can consume it regularly as a part of their diet. Vanadium does not accumulate in our body. Therefore, it is very important that you consume vanadium regularly with your diet. The most effective way to take vanadium is in the form of water. This way, it is directly absorbed in the blood vessels and helps in controlling the blood sugar level. Vanadium mineral water can be consumed 4 times a day. You will notice difference within the first 6 months of the consumption of vanadium. We at Vanadium Water Company have taken initiative to import natural mineral water straight from Japan for the people of Pakistan.
especially those who are suffering from diabetes. We assure you about the authenticity of our product, and we welcome all those who want to get it tested from any laboratory in Pakistan. I thank you all for taking out time and honoring our event with your presence. Now I would like you all to see this video, which tells how vanadium mineral water is extracted and packed from Mount Fuji and brought to Pakistan. Okay, so I would like to invite Director of Vanadium Water Company and the man behind this cause, Lieutenant Commander retired Sayyid Wajid Ali, to respond to your queries if you have any. Assalamualaikum, ladies and gentlemen. If you have any queries regarding the vanadium, its benefits and its usages, and how much research the Japanese have done on this, I'm ready to respond to your queries. Okay. Then let me tell you something about the off the hook. I will just, you know, give you some benefits about the vanadium. Actually, what happened in maybe 14 years back, the Mr. Kita of Japan, he started a research on the Mount Fuji water near the Honshu Island. Just because that, why the people there, they have extraordinary lengthy lives. Presently, on this island, there are 2,300 people living. Out of those 2,300, 112 people are having the life of 100 plus years without any disease. So they started off from the fact that why the people don't have any disease and they have so much extraordinary life. So they narrowed down the research, they came to the water, and then further they found that the vanadium is naturally found in the vanadium, in that water, vanadium. So they concluded the research and they started the research on the animals, guinea pigs and the humans. During the research, they found out that the vanadium is basically the cause. It was previously, maybe before the invention of insulin, the vanadium was used as a treatment for the sugar, for the diabetes. So subsequently, then they started off, they dig out the water, they take it out from maybe 120 to 150 meters below the ground level, and they started off, and it was spread all over Japan. And subsequently, it was exported to all over the globe, mostly Japan. Japan is exporting to UAE, Philippines, Singapore, India, Bangladesh, America, Germany, UK. This product is being exported. So once we came to know about this product, we took the initiative and concluded a contract with the Japanese companies. And we negotiated a lot with them so that it is affordable to people in Pakistan. Presently in Japan, the price of this product is from 590 yen to 790 yen. But we negotiated the price with them to a level that we have launched this 2-liter bottle for 490 rupees per 2-liter bottle. And this water is to be taken by the people 3 to 4 glasses per day. There are people we came across, we have given samples to so many people. We came across the patients who are diabetic, and now they are controlling their sugar with the consumption of 2 glasses per day. One in the morning, one in the evening, and their sugar level is controlled. There are people who have reduced their dosage of the insulin they were taking before. Prior taking this water, they have decreased the insulin intake. Like there is somebody who was previously taking maybe 50 units of the insulin thrice a day, now he has come to 20 units of the insulin per day within seven days of using this vanadium water. So we want all you guys to help us and creating the awareness about the benefits of the vanadium, so that our countrymen and our people, they can live without the pain and agony which the insulin taking patients are suffering, so they can live without any pain and they can live lengthy, healthy life. We wish you all best of luck, and we thank you for coming over. Thank you very much, gentlemen. Sir, could I ask? Yeah, please.
Myself is Sahan. Okay. Also, this you are launching the vanadium water in Pakistan, and you, as you said, it's very beneficial for the diabetic patient. Okay, we are not going on those models because it maybe if we go on the pharma model, the price of the product would increase maybe 20 to 30%. So that is the reason that we have not gone on the pharma model and we have launched the product as a FMCG model, just because that the price of the product should remain in the reach of everybody. Why is my name Sir? मेरा नाम अंजू अप्पू है. मुझे पहले ये पता करना था आपसे कि इसकी जो पैकिंग है वो बता रहे हैं शायद वहीं से हो रही है. जी सर, जापान से पैक होके आ रहा है. तो मतलब कि ये आपको क्या रेट पर वेरी करता है डॉट नो, लेकिन जो कंटामिनेशन है वाटर की. जी सर. तो यहाँ तो कुछ उसकी मिक्सिंग वहाँ वो आपने इसमें नहीं कही सर? नहीं बिल्कुल. देखिए नंबर जी नंबर सेकेंड, आपके पास कोई ऐसी केस स्टडी है? क्योंकि आप जस्ट ये वो है ये मेडिकेटेड वाटर हो गया और नहीं सर ना, इट इज़ नॉट मेडिकल वाटर. आप उसको सारी चीज़ें मेरे को बता रहे हैं, इसकी सारी चीज़ों पे हीलिंग दे रहा है आप सर? एग्जैक्टली ऐसे ही ना सर? बिल्कुल ऐसे ही. तो ये सारी चीज़ों पे हीलिंग दे रहा है तो माइक दे दे. सॉरी मतलब कि इतनी सारी चीज़ों पर हीलिंग दे रहा है सर वो डेफिनेटली वो, क्योंकि आम जो आप कंपेयर करते हो जो दूसरा पानी भी है, जो हमारे यहाँ का जो दूसरा पानी भी है ऑलमोस्ट वो भी 100% ना सही, लेकिन कम अज़ कम 50% या लगभग इसके जितना या ये जितने परसेंट मतलब कि वो 50% तो उसको हीलिंग देता होगा वो भी. तो आपका क्या वो ऐसी चीज़ है इसके पानी में कि जी जो इन सब चीज़ों को जो आपको हीलिंग कर रहे हैं, और केस स्टडी आप अभी मतलब कि डायबिटीज़ पे बता रहे हैं, हार्ट उस पर बता रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें बता रहे हैं, कोई केस स्टडी है आपके पास ऐसी जो अथेंटिक किसी इंस्टीट्यूशन ऑफ पाकिस्तान या अथेंटिक इंस्टीट्यूशन ऑफ जापान या अदर कंट्रीज आपके पास? थैंक यू सर. थैंक यू वेरी मच. ऋषि थैंक यू वेरी मच फॉर क्वेश्चन. पहली बात तो यह है कि ये पानी जो है इसके अंदर एक एलिमेंट है वेनेडियम. ये कुदरती तौर पे पाया गया इस पानी के अंदर, जापान में जो पानी निकला है. बेसिकली माउंट फ्यूजी एक पहाड़ी है जो कि पहले किसी ज़माने में वॉल्केनो थी, आतिशीशा पहाड़ था. तो वो जो लावा निकलता था उस लावे के अंदर बेसिकली ये वेनेडियम कुदरती तौर पे शामिल था. ओवर द सेंचुरीज हमने आपको वीडियो दिखाई, उसके अंदर दिखाया कि ओवर द सेंचुरीज वो लावा बह बह के इकट्ठा होता गया. अब ये माउंट फ्यूजी ऐसा पहाड़ है जिसमें से कोई नहर नहीं निकल रही, कोई दरिया नहीं निकल रहा. तो जो ऊपर बर्फ़ पड़ती है इसके और जो बारिश होती है, उस बर्फ़ के पिघलने से और बारिश के पानी से वो लावा बेड्स के अंदर से सीप करके फिल्टर होके नीचे ज़मीन में चला जाता है और वो वहाँ से ही वापस सरफेस करता है. बल्कि वहाँ पे सरफेस करता है, लोग जो पीते हैं, आम लोग पीते हैं वहाँ पे, जो भी जब ड्रिल करके नहीं निकाला गया था पानी को तो लोग आम पानी पीते थे वहाँ पे, जो नेचुरली वहाँ पे अवेलेबल था, स्प्रिंग वाटर जिसको आप कह लें. लेकिन इसके अंदर जो वेनेडियम है ये कुदरती तौर पर इसमें शामिल है. ये दिस इज़ नॉट क्या कहते हैं मेडिकेटेड वाटर, दिस इज़ 100% सर्टिफाइड. यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर मैं आपको ऑनेस्टली आपको बताता हूँ कि जब हम इस पानी को लेके गए टेस्टिंग के लिए पाकिस्तान स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी के पास, तो व्हाट दे डिड के उन्होंने कहा कि इस पानी को आप नेचुरल मिनरल वाटर के स्टैंडर्ड पर टेस्ट ना कराएं, बिकॉज यहाँ पे जितने पानी अवेलेबल है मैक्सिमम ऑफ देम वो बॉटल्ड वाटर हैं, दे आर नॉट नेचुरल मिनरल वाटर. तो हमने कहा कि नहीं, अगर जैपनीज कह रहे हैं, जैपनीज ईमानदार कौन है ना, वी ऑल नो इट. तो हमने कहा कि इसको आप नेचुरल मिनरल वाटर के स्टैंडर्ड पर टेस्ट करें. तो जब हम रिपोर्ट दो हफ्ते के बाद लेने के लिए गए तो द डायरेक्टर ऑफ द PSQCA ही टोल्ड मी, उसके अल्फाज में रिपीट कर रहा हूँ, ही सेड के सर इस आज तक हमने पाकिस्तान में इससे अच्छा पानी टेस्ट नहीं किया. दिस वाज हिज वर्ड्स एंड आई फील प्राउड कि उसके ये कम्प्लीमेंट्स सुनते हम तो इससे अच्छा पानी जो है हमने आज तक पाकिस्तान में टेस्ट नहीं किया. आई हैव दोज रिपोर्ट्स विद मी, अवेलेबल विद मी. उसकी जो रिसर्च रिपोर्ट आप बता रिसर्च पेपर की आप बात कर रहे हैं, आई हैव द रिसर्च पेपर्स विद मी जो कि जापनीज के भी हैं. मैं इसके अलावा आपको बताऊं, हमने एक छोटा ब्रोशर आपको रखा है, इसके अंदर दुनिया में जहाँ जहाँ रिसर्च हुई है उन इंस्टीट्यूट्स के नाम लिखे हुए हैं, USA के, कनाडा के, जहाँ पे और उस उन्होंने क्या लिखा है, ये आप ऑनलाइन जाके भी आप चेक कर सकते हैं. दिस इज़ अवेलेबल रिसर्च ऑनलाइन. वहाँ के इंस्टीट्यूट मिसिसिपी, एक मैसाचुसेट्स के इंस्टीट्यूट हैं, अमेरिका के एक, बल्कि दो तीन अमेरिका के इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पर रिसर्च हुई और ये बात कंक्लूड की है उन्होंने कि वेनेडियम बेसिकली हमारे जो शुगर लेवल है उसको कंट्रोल करता है.
मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पे बहुत से लोग हमारे पास, हमने जिनको ये सैंपल्स दिए, क्योंकि बिकॉज हम खुद अपने आप को सेटिस्फाई करना चाहते थे कि अगर हम पानी मंगा लें कल को और उसका इतना इफेक्ट ना हो तो हम क्या करेंगे, क्योंकि बिकॉज इट इज वेरी एक्सपेंसिव एज कम्पेयर टू अदर वाटर्स अवेलेबल इन द मार्केट। तो हमने पहले सैंपल्स मंगाए, लोगों को दिए। यू नॉट बिलीव इट कि आफ्टर ड्रिंकिंग वन ग्लास ऑफ वाटर 7 मिनट के बाद भी उनके शुगर लेवल्स डाउन हुए। जस्ट 7 मिनट्स आफ्टर ड्रिंकिंग वन ग्लास ऑफ वाटर 7 मिनट के बाद उनके शुगर लेवल्स डाउन कंट्रोल में आए। तो वी हैव द केस स्टडी रिपोर्ट्स विद अस, जो कि दुनिया में रिसर्च हुई इसकी, उनकी रिपोर्ट्स उन्होंने जैपनीज ने हमने पहले भेजी, हमने यहाँ पर उनको स्टडी किया और उसके बाद ये। और फिर एक और इसके अंदर इफेक्ट है कि जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनका उसके अंदर स्पाइक्स आती हैं, काफ़ी शुगर लेवल की स्पाइक्स आती हैं। मैं आज अगर 2 दिन नॉर्मल चल रहा है तो मे बी थर्ड डे इट टचेस 350-400 टच करता है। तो इसके पानी के इस्तेमाल से वो जो स्पाइक्स हैं उनको रेगुलेट करता है, वो स्पाइक्स नहीं आती। जी सर, काफ़ी एडवांटेजेस बताए गए हैं। जी सर, और फोकस किया जा रहा है कि डायबिटीज। जी सर, तो अब जो लोग डायबिटीज की मेडिसिन यूज कर रहे हैं, जी सर, तो इसको अगर हम करें तो उनको साइड इफेक्ट्स वगैरह सर इसके नहीं? जी सर, ठीक है। तो ये सेल्फ मेडिकेशन नहीं हो जाएगा? सेल्फ मेडिकेशन में नुकसान दे रहा है, अगर हम उसको कर लेंगे तो ये सब फायदा इतने सारे अमराज हैं किसी को, बैठे तशरीफ रखे, मैं बताता हूँ। जो रिसर्च कहती है, ये जो जापान के अंदर, कनाडा के अंदर, अमेरिका के अंदर जो डॉक्टर्स हैं वो रिकमेंड करते हैं कि डेली 1.8 मिलीग्राम से लेके 2 मिलीग्राम की जो डोज है, जितनी आप फूड में लेते हैं उससे आपकी इनटेक इंक्रीज नहीं करनी चाहिए। तो जो डेली अलाउएबल जो इनटेक है वेनेडियम की, इट इज़ 1.8 मिलीग्राम, इससे एक्सीड नहीं करना। तो व्हाट हैपन्स इज कि जब हम ये पानी, हमारे पानी के अंदर जो वेनेडियम की क्वांटिटी है इट इज़ 0.53 माइक्रोग्राम पर लीटर, 0.53 माइक्रोग्राम पर लीटर है। तो उसका इफेक्ट ये है कि अगर कोई एक शख्स अगर वो उसको प्रॉब्लम है तो जब तक 20 बॉटल्स कंज्यूम नहीं करेगा एक दिन में तो वो मैक्सिमम लिमिट तक नहीं पहुँचेगा जो अलाउएबल लिमिट है। सेकेंडली, इस पानी की कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। सिर्फ अगर आप अलाउएबल लिमिट है 1.8, हमारे यहाँ तो हम पानी लेके आए दूसरे कंट्रीज के अंदर, जापान के अंदर, अगर हम आप हमारे फेसबुक पेज पे जाते हैं तो आपको जापान कनाडा की एक वीडियो है जो वहाँ के डाइटिशियन, रजिस्टर्ड डाइटिशियन की है, और वो कहते हैं कि वहाँ पे सप्लीमेंट्स मिलते हैं, वेनेडियम सप्लीमेंट्स आर अवेलेबल जो कि सप्लीमेंट फॉर्म में लोग कंज्यूम करते हैं बॉडी के अंदर। तो हमारा पानी जो हमने इंट्रोड्यूस कराया है यहाँ पे, इसकी क्वांटिटी पर लीटर है 0.53 माइक्रोग्राम। तो अगर 20 बॉटल्स भी कोई शख्स कंज्यूम कर लेता है पर डे तो वो जो मिनिमम रिक्वायर्ड जो लिमिट है उस तक नहीं पहुँचता। तो ये क्योंकि नेचुरल है, जापान के अंदर तमाम लोग इसको कंज्यूम, माई ओन फ्रेंड ही वेंट टू जापान, तो जब मेरी इससे इनसे निगोशिएशन चल रही थी ना जापानीज कंपनी से, तो मैंने उससे पूछा व्हाट्सएप पे, आई कॉल्ड हिम, मैंने उससे पूछा कि मैं कभी ये पानी वहाँ पे भी अवेलेबल है या नहीं है या हम ही सिर्फ ले रहे हैं। तो देन ही सेंट मी पिक्चर्स, वहाँ से उसने चिलर्स की, शॉप्स की, बड़े मॉल्स की पिक्चर्स मुझे वहाँ से उसने खींच के मुझे भेजी और उसने कहा कि हम भी यही पानी पी रहे हैं। तो अगर आज के मैं कह इसके क्या फ़ायदे हैं, कहता है आज समबडी देयर इन जापान, तो उन्होंने कहा कि इट हैज़ इन्यूमरेबल बेनिफिट्स, सो एवरीबडी फ्रॉम बेबीज टू सीनियर सिटीजन, एनीबडी कैन कंज्यूम इट। इसको आप रेगुलरली वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं भी है तब भी आप कंज्यूम कर सकते हैं। इफ़ यू कैन योर हेल्थ कॉन्शियस और आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना चाहते हैं तो यू कैन ऑलवेज कंज्यूम इट रेगुलरली। जो उन्होंने जैपनीज ने जो इसकी कंजम्पशन क्वान्टिटी बताई है एज ए ट्रीटमेंट ऑफ रेमेडी के उसके डायबिटीज़ के लिए या इंसुलिन के लिए, दे क्लेम के 3-4 ग्लासेस पर डे, एक सुबह उठती आप एक गिलास पी लें और हर खाने से 15 मिनट पहले आपने पानी पीना है, सो दैट
खाने से 15 मिनट इसलिए वो पहले कहते हैं कि जब आपने खाना कंज्यूम कर लिया स्टोमिक के अंदर गया तो वो जब आप उसका ग्लूकोज आपके ब्लड में शामिल होगा तो इट टेक्स अराउंड 15 to 20 मिनट डिपेंडिंग अपॉन द मेटाबॉलिज्म ऑफ एवरीबॉडी, एवरीबॉडी इज डिफरेंट। तो वो ताकि ये वेनेडियम भी इसके अंदर शामिल है वो जो ग्लूकोज आया है उसके साथ रिएक्ट करके एनर्जी प्रोड्यूस कर सके। जी मैम, सवाल आपसे ये है कि ये पानी जो वहाँ जापान से आएगा तो क्या पाकिस्तान में इसकी कॉस्ट क्या होगी और 1 लीटर पानी की कीमत क्या होगी, क्योंकि हमारे यहाँ 2 तबकाती सिस्टम है, एक बहुत अमीर हमारे यहाँ घराना है और दूसरा जो है हमारा बहुत ही गरीब और मिडिल क्लास है, बड़ा पिसा हुआ घराना। आया इस पानी से बेनिफिशरी कौन होगा, आया अमीर तबका होगा या आया गरीब तबका होगा, पानी की पर लीटर कीमत क्या है, प्राइस का क्या है और ये पानी कहाँ कहाँ दस्तयाब है। थैंक यू वेरी मच फॉर योर क्वेश्चन। बेसिकली इस पानी के ऊपर बाहर से जो भी पानी आ रहे हैं उसके अंदर एवियन है, वो माय दुबई है, बहुत सारे पानी बाहर से इंपोर्ट हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो पानी के ऊपर ड्यूटीज़ जो बनती हैं इट इज़ 62% ड्यूटीज़, लेकिन जब वो एक्युमुलेट होती हैं तो इट कम्स आउट टू बी मोर देन 84%। तो हम ये ड्यूटीज़ दे के और फिर हम ये पानी मंगा रहे हैं जापान से और वहीं से पैक होके बॉटल्स के अंदर 6-6 बॉटल्स का कॉटन है जो कि गत्ते के डब्बे में पैक होके बॉक्स के अंदर पैक होके आ रहा है जापान से। 2 लीटर की बोतल हमने मंगाई है बेसिकली इनिशियली, क्योंकि इनकी पैकिंग या तो 2 लीटर है या 500 ml है। तो 2 लीटर की बॉटल को हमने इंट्रोड्यूस कराया है, जो रिटेल प्राइस रखी है वो 490 rupees पर 2 लीटर बॉटल की रखी है। कराची के अंदर ये जहाँ हमने बेसिकली कोशिश की है कि हम इसकी प्राइस को जितना मिनिमम मार्जिनल हम एक्सपेंसेस को मीट करके हम इसको इंट्रोड्यूस करा दें। अगर हम देर वर अदर मॉडल्स ऑल्सो जिसमें फार्मा का मॉडल आ रहा है उसमें ये प्राइस इसकी 900+ थी, बहुत सारे स्टोर्स के ऊपर अवेलेबल है और हम कोशिश कर रहे हैं रीच आउट करने की कोशिश कर रहे हैं कि जितने मैक्सिमम स्टोर्स के ऊपर हम इसको रखवा सकें ताकि लोगों की रीच के अंदर अवेलेबल हो। हमारे फेसबुक पेज पे वो हम अपडेट करते रहते हैं जहाँ जहाँ जिन जिन स्टोर्स के अंदर अवेलेबल है, वी कीप ऑन अपडेटिंग इट, तो यू कैन फॉलो इट एंड इट इज फ्रैंकली टेलिंग यू इट इज हाईली बेनिफिशियल। सर एक बात, जी सर, एक्सपायरी डेट भी इसमें, सर इसकी एक्सपायरी डेट है जो पैक होता है फ्रॉम द डेट ऑफ पैकिंग इट कैरीज द डेट ऑफ 1.5 ईयर एक्सपायरी डेट। तो अभी जो हमारे पास स्टॉक आ गया है वो नेक्स्ट ईयर अप्रैल तक के लिए इसकी एक्सपायरी है, तो हम वी हैव 1 ईयर कंप्लीट, 1 साल तकरीबन 3-4 महीने हमारे पास हैं जिसके अंदर वी कैन डिस्पोज ऑफ। जी मैम, जो इंसुलिन ले रहे हैं, जी मैम मैं बताता हूँ, देखिए मेरा अपना दोस्त फ्रेंड ऑफ माइन इज डायबिटिक, ही वॉज ऑन द मेडिसिन मुल्तान में है, आई ट्राई टू कॉल हिम, फार्मा से है उसका ताल्लुक, आई ट्राई टू कॉल हिम बट ही कुडंट कम ड्यू टू हिज ओन कमिटमेंट्स। वो दिन में 3 गोलियां ले रहा था और हमने उनको रिकमेंड करके मैंने उसको गिफ्ट भेजा, मैंने कहा भाई ये पानी आपने पीना है, दिन में 4 दफ़ा गिलास पीना है, 4 गिलास। तो 1 हफ्ते के बाद मैंने उसको फ़ोन करके पूछा तो मैंने कहा क्या हालात हैं, कोई रिपोर्ट दो इसके बारे में, अपडेट दें, तो व्हाट ही सेड कि मैंने दवाई मेडिसिन छोड़ दी है। मैं कहा पानी, कहता मैं सिर्फ 2 गिलास पानी पीता हूँ, 1 सुबह और 1 शाम। मैं कहा भाई डोज इसकी 4 गिलास है, कहता जब मेरे 2 गिलास के अंदर कंट्रोल हो रहा है तो वाई शुड आई टेक मोर। ठीक है, फिर अभी मैं आपको एक लेटेस्ट लास्ट सैटरडे की बात बताता हूँ। एक डॉक्टर हैं डॉक्टर अनिल कुमार नवाबशाह, वो वहाँ पे सिविल हॉस्पिटल में मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया, हमने उनको आई वेंट टू नवाबशाह, मैंने उनको दो बॉटल्स दी। उनकी मदर इज़ ऑन मेडिसिन फॉर द डायबिटीज और उसके फादर ही इज़ ऑन इंसुलिन, तो मैंने उनको एज ए गिफ्ट 2 बोतल दे दी, मैं कहिए आप ट्राई कर लें, लेट्स सी कि क्या रिजल्ट्स आते हैं। तो उनकी मदर की प्रायर टू टेकिंग दिस वाटर फास्टिंग में उनकी मेडिसिन का जो उनकी जो शुगर लेवल था इट वाज 168 से अबव और 175 से नीचे, ये उनका शुगर लेवल रहता था। तो उन्होंने क्या किया कि ये मेडिसिन उन्होंने क्या किया, पानी पिलाते हुए मेडिसिन बंद कर दी एंड देन ही कॉल्ड मी बैक आफ्टर 3 डेज आफ्टर कंज्यूमिंग 1 बॉटल ओनली। उन्होंने दिन में 3 दफ़ा पानी पिलाया और उन्होंने 3 दिन के बाद ही कॉल्ड मी बैक, उन्होंने कहा सर बहुत शुक्रिया आपका, आप आए आपने पानी दिया, इसकी अपडेट ये है कि मैंने अपनी मदर की मेडिसिन बंद करा दी है, आज उनकी शुगर लेवल 1 बोतल कंज्यूम करने के बाद फास्टिंग के अंदर 122 आई है।
सो इट वॉज़ अ रिमार्केबल कि आपने मेडिसिन छोड़ दी और सिर्फ पानी पिया है, तीन दिन पानी पिया है एक एक गिलास, और आपकी 170 से आपके शुगर लेवल 122 पे आ गया. तो दिस वॉज अ रिमार्केबल अचीवमेंट. लेडीज एंड जेंटलमैन, इफ यू डोंट हैव एनी क्यूरीज सर, थैंक वंस अगेन, थैंक यू ऑल फॉर कमिंग ओवर, स्पेयरिंग योर टाइम. नाउ आई वुड इन्वाइट यू ऑल फॉर द लिटिल लंचन. थैंक यू वंस अगेन. One last sincere and humble request to all to please spread the awareness about the benefits of the vanadium in our society so that they can get benefit from it. Thank you very much.